हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वैकेंसी मास्टर। तो जिसमें मैं आपको होने वाले न्यू सीपीसीटी टेस्ट से संबंधित फुल इन्फॉर्मेशन देने जा रहा हूं। तो आइए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो गाइस, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ एमपी अंडर ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की तरफ से सीपीसीटी का टेस्ट हो रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं कि शासन के विभिन्न विभाग एवं कार्यालयों को विभिन्न पदों पर संविदा नियमित नियुक्तियों के लिए कंप्यूटर दक्षता प्रमाणिकता परीक्षण सीपीसीटी के टेस्ट के संबंध में होता है। इसमें हिंदी एवं इंग्लिश की आपकी टाइपिंग होना आवश्यक होता है, जिसमें जैसा कि आपको पता है इसमें आपकी हिंदी की स्पीड 25, इंग्लिश की स्पीड 35 होना आवश्यक होता है। और इसमें आपका 30 नंबर का आपका इसमें टाइपिंग रहेगी और आपकी इसमें 70 नंबर का आपका इसमें लिखित टेस्ट होगा। इसमें आप देख सकते हैं विषयांक के संदर्भित पत्र द्वारा राज्य शासन के विभिन्न विभागों कार्यालयों कंप्यूटर ऑपरेटर स्टेनोटाइपिस्ट आदि पदों एवं संविदा अनियमित नियुक्तियों के लिए आयोजित होने वाली परीक्षाओं में सूचना प्रौद्योगिकी कंप्यूटर के क्षेत्र में दक्षता एवं प्रमाणीकरण हेतु कंप्यूटर दक्षता प्रमाणिक परीक्षा कंप्यूटर करना आवश्यक है। नवीन कार्यक्रम अनुसार सीपीसीटी की आगामी परीक्षा माह अगस्त 2021 से दिनांक 7 से 8 अगस्त 2021 में आयोजित किया जाना प्रस्तावित है। सीसीटीवी की आगामी परीक्षाओं की जानकारी हेतु प्रस्तावित परीक्षा कार्यक्रम सुलभ संदर्भ के अनुलग्नक अप्रसंलग्न परीक्षा के पंजीयन प्रक्रिया सीपीसीटी टेस्ट सभी जानकारी सीपीसीटी एमपी government.in पोर्टल पर 10 जुलाई 2021 के उपरांत उपलब्ध की जाएगी। इसमें आपको जैसा कि इसमें बता दिया गया है, इसके बाद आप दी गई वेबसाइट पर इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं इसमें परीक्षा की तिथि हुई, जिसमें आपकी अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर या मार्च में यह टेस्ट होंगे। यह आपके 7 से 8 अगस्त, 16 अक्टूबर से 17 अक्टूबर और 25 दिसंबर से 26 दिसंबर और 5 मार्च से 6 मार्च में यह आपके टेस्ट होंगे। और इसी के सामान्यतः आपके इसमें फॉर्म डाले जाएंगे। तो आप इसमें देख सकते हैं दायित्व युक्त 2021-22 में सीपीसीटी परीक्षा उपरोक्त प्रस्तावित तिथियों का आयोजन की जाएगी। उपरोक्त तिथियों की सीपीसीटी पोर्टल पर पूर्व में सूचित कर बदली जा सकती है। अभ्यर्थी की निर्धारित परीक्षा प्रवेश पत्र में अंकित तिथि के अनुसार होगी।